बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और अस्सलामुअलैकुम। अपने हो सुहेल सरदार की जानिब से देसी पकवान यूट्यूब चैनल में खुश आमदीद। मौसम की मुनासबत से मौसम सरमा की मुनासबत से हम आपको चिकन पकौड़ा बनाने की रेसिपी बताएंगे। उम्मीद है कि ये क्रिस्पी रेसिपी आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं आसिफ लशारी आपकी खिदमत में दोबारा हाज़िर। चिकन पकोड़े बनाने के लिए आज हम इन अशिया का इस्तेमाल करेंगे। बेसन, लाल मिर्च, नमक, काली मिर्च, मिक्स मसाला। दो कप ऑयल या घी चिकन तलने के लिए। जब ऑयल गर्म हो जाए आधा किलो गोश्त फ्राई करेंगे। गोश्त को साथ साथ पलटते रहें ताकि लग ना जाए। आंच दरमियानी रखें ताकि गोश्त फ्राई होने के साथ साथ गल भी जाए। ये देखें गोश्त ने अब रंग चेंज करना शुरू कर दिए। जब ये लाइट ब्राउन हो जाए तब ये पकोड़े बनाने के काबिल होगा। अब देखें गोश्त ने रंग चेंज कर ली है, फ्राई होने के साथ साथ गल भी चुका है। अब हम इसे बाहर निकाल लेंगे। गोश्त अब लाइट ब्राउन हो चुका है। अब हम इसमें बेसन और मसाला जात मिक्स करेंगे, फिर पकोड़े बनाएंगे। थोड़ा सा पानी डाल देंगे।
ये देखो ये अब तकरीबन बन चुके हैं। ये अब तैयार हो गए हैं। अब हम इन्हें निकाल लेंगे। आप घर ट्राई करें, ये लजीज और टेस्टी बनते हैं।